Hi guys, welcome to the channel Kusum's Lifestyle. So I ordered total 2 dresses from Meesho. तो one by one आपसे शेयर करती हूँ. तो first I have this black and white printed pure rayon dress gown for casual, very comfortable, fashionable dress you can say. And under 700 रुपीज़ में आपको ये ड्रेस मीशो पे मिल जाएगी. आप इसकी नेक लाइन देख सकते हो, लीफ पैटर्न मिलेगी. बैक साइड आपको थोड़ा सा डीप मिलेगा. यहाँ पर फ्रंट एंड बैक साइड पर, वेस्ट साइड पर फुल इलास्टिकेटेड ये ड्रेस मिलेगी. तो काफ़ी अच्छे से आपकी बॉडी को फिट होगी. प्लस फ्लेयर एंड ऑल आप देख सकते हो, मैक्सी ड्रेस काइंड ऑफ ये ड्रेस है यू कैन से. एंड बैक साइड आपको थोड़ा सा डीप मिलेगा. स्लीवलेस ये ड्रेस है. अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप इसको एज इट इज़ वेयर कर सकते हो, बट शोल्डर की साइड से मेरे को थोड़ी सी लूज़ थी. तो इसके साथ मैंने एक ब्लैक मेरा जो टी शर्ट है ना, उसको भी मैंने पेयर अप किया था, मतलब स्पैगेटी मैंने नीचे की साइड पेयर अप किया था. बाकी प्रिंट एंड ऑल आप देख सकते हो, जो मेहंदी ब्लॉक्स बोलते हैं ना, वो आपको पैटर्न मिलेगी. यू कैन सी यहाँ पर मेरे को लूज़ हो रही थी ना, तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पर मैंने 3/4 स्लीव एक स्पैगेटी नीचे वेयर करी है. तो यू कैन सी दिस इज़ द फाइनल लुक. बाकी अंडर 700 रुपीज़ में आपको ये ड्रेस मिले ऑन मीशो. तो मेक श्योर टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. बाय.